अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अल्लाह के फजल और करम से आप खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, मैं हूं सिजाद और आप देख रहे हैं सिजाद सफ्तर जैक का फॉल्ट ट्रेड। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम कंप्यूटर की पावर सप्लाई इंस्टॉल करेंगे और इसके कनेक्टर्स के बारे में बात करेंगे। ये दो मेन कनेक्टर हैं जो पावर सप्लाई में 20 या 24 कनेक्टर आता है और दूसरा 4 कनेक्टर, और इसको 12 वोल्ट कनेक्टर भी कहते हैं। ये मेन मदरबोर्ड को पावर सप्लाई देती है। ये वाला ATX 4 पिन 12 वोल्ट पावर कनेक्टर है। ये वाला कनेक्टर 6 पिन PCI पावर सप्लाई कनेक्टर होता है। ज़्यादातर ये गेमिंग कंप्यूटर में इस्तेमाल होता है। और ये साटा कनेक्टर जो हार्ड ड्राइव वगैरह में इस्तेमाल होता है। फर्स्ट वाला जो कनेक्टर होता है ये मेन सप्लाई मदरबोर्ड को देता है, जो मुख्तलिफ मदरबोर्ड की ICs वगैरह को सप्लाई देता है। ये ज़्यादातर जो रैम के साथ कनेक्ट होता है। और उसके बाद जो ये वाला 6 पिन कनेक्टर होता है, ये जो है गेमिंग वाले जो मदरबोर्ड होते हैं ज़्यादातर इस्तेमाल होता है। तीसरे नंबर पे जो है साटा, ये जो हमारी हार्ड ड्राइव वगैरह है उसको सप्लाई देता है। उसके बाद ये फ्लॉपी कनेक्टर्स हैं, ये आजकल के जो नए सिस्टम आ रहे हैं ये पावर केबल उसमें नहीं होती। तो नेक्स्ट है 4 पिन कनेक्टर, इसको 12 वोल्ट कनेक्टर भी कहते हैं, जो मदरबोर्ड को सप्लाई होती है। नेक्स्ट है हमारी 4 पिन मोलेक्स कनेक्टर्स। ये जैसे अभी साटा केबल हार्ड ड्राइव के साथ पावर के लिए इस्तेमाल होती है। जो पहले सिस्टम आते थे ये हार्ड ड्राइव को पावर के लिए इस्तेमाल होती थी। आजकल के सिस्टम में बहुत कम आ रही है, लेकिन ये पहले सिस्टम में आ रही थी। अभी जो है हम पावर सप्लाई इंस्टॉल करते हैं। ये आ गया हमारा 24 पिन, ठीक है। ये मेन हमारा कनेक्टर है जो मदरबोर्ड को सप्लाई देता है। उसके बाद ये 6 पिन, ठीक है, पावर कनेक्टर आ गया। और ये है 4 पिन 12 वोल्ट कनेक्टर, ठीक है। जो मेन कनेक्टर हैं, मेन कनेक्टर ये 4 पिन है। ये जो है हमारे जो DVD है उसकी सप्लाई है, ठीक है, कनेक्टर है। अभी जो 4 पिन कनेक्टर हम जो है ये इधर लगेगा, यहाँ पे जो है 24 पिन लगेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ जो है DVD की पावर से लगे कनेक्टर लगेगा, यहाँ साटा और यहाँ भी साटा, ठीक है। सबसे पहले हम जो है इसको पावर सप्लाई को फिक्स करेंगे, ठीक है। पहले डायरेक्शन देख लेंगे कि इसके जो पेच वगैरह हैं स्क्रू, वो उसी जगह पे हम लगाएंगे कि उस वही डायरेक्शन के उसके जो 4 स्क्रू हैं वो सही तरीके से लग सकें। एक तो इस फिक्स होती है स्क्रू के साथ, और दूसरा इसके लॉक लगा होता है, ठीक है ना। जैसे हम उस लॉक पे रख के प्रेस करते हैं तो इस तरह टिक की आवाज़ आती है। इसका मतलब है कि हमारी पावर सप्लाई अच्छे तरीके से बैठ गई है। तो साथ ही हम इसको पेच लगा देंगे ताकि ये सही फिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसके कनेक्टर फिक्स करेंगे। ठीक है, पहले हमने दो अपोजिट पे लगाया कि यानी कि ऊपर से भी सही तरीके से बैठ जाए और नीचे से भी। फिर एक कोने में, इस कोने में लगाएंगे और नेक्स्ट दूसरे कोने में लगा देंगे। ठीक है जी, पावर सप्लाई हमने फ़िक्स कर लिया है। अब जो है हम सबसे पहले जो है इसकी जो मेन कनेक्टर है मदरबोर्ड की, जो पूरे मदरबोर्ड को सप्लाई देता है, यानी कि जितनी भी ICs वगैरह लगी हुई हैं तो उसको हम लगाते हैं, ठीक है। इसके वो पीछे लॉक होता है, पहले उसके में लॉक से मैंने गुजारा है इस केबल को। उसके बाद इसका एक कट सा होता है, ठीक है, उस साइड पे है लॉक, ठीक है ना। तो सबसे पहले हमने अंदाज़ा लगा लेना है कि सही जो पिन है उसके ऊपर है, तो उसके बाद हमने प्रेस करना है। 24 पिन लगा दिया है। अब हम 4 पिन जो है कनेक्टर लगाएंगे। वो वाला भी मेन है, इसको मेन पावर कहते हैं, और ये 4 वाला भी मेन पावर वाला है, ठीक है। इसको 12 वोल्ट पावर कहते हैं। और ये है साटा, जो हमारी ड्राइव को पावर देता है। ये हमारी 2 हार्ड डिस्क हैं, इसी वजह से हम 2 साटा यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम जो है DVD को पावर भी दे दें, DVD कनेक्टर जो है इसको।
ठीक है जी, ये हमारे सारे कनेक्टर यूज़ हो चुके हैं। अभी हम जो है इसको पावर देंगे। ठीक है, पावर इसकी ऑन होगी, ग्रीन लाइट ऑन होगी। अभी हम पावर का बटन ऑन करते हैं, फ़ैन इसके चलना शुरू हो गया है। ठीक है, तो व्यूअर्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो हमारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो लाइक और शेयर करें। अगर नए व्यूअर्स हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के बटन को लाजमी प्रेस करें, क्योंकि हमारा कंटेंट है डू इट योरसेल्फ। दुआ में याद रखना, अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।